नमस्कार दोस्तों, मेरी यूट्यूब चैनल डॉक्टर शशिकांत होम्योपैथिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे खांसी के बारे में। यदि आप खांसी से परेशान हैं तो ये वीडियो बिल्कुल भी मिस ना करें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। खांसी, बहुत सारे एंटीबायोटिक दवा खाने के बाद भी आपका खांसी ठीक नहीं होता है और आजकल के जितने भी खांसी हैं वह बिल्कुल भी नहीं ठीक हो रहे हैं। हमारे क्लिनिक में रोज 4-5 पेशेंट खांसी के आते हैं और वह कोई न कोई दवा खा करके ही आते हैं। डॉक्टर साहब, मैंने दवा खाया और ठीक नहीं हो रहा खांसी। तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस न करें, लास्ट तक देखें। जो खांसी है, लेकिन जो आजकल का जो खांसी हो रहा है वह अधिकतर एलर्जिकल खांसी हो रहा है और यह खांसी बहुत ही लंबे समय तक चल रहा है। दवा खाते हैं उसके बाद भी आपका खांसी नहीं ठीक होता है। तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें। अब हम जानेंगे इसके काजेज के बारे में, किन कारणों की वजह से आप खांसी से परेशान रहते हैं। जो सबसे पहला इसका काजेज है वह है कि यदि आप पॉल्यूटेड एरिया में रहते हैं, यानी कि ऐसा जगह है कि वहाँ पर चिमनी हो और भी फैक्ट्री हो जिसके वजह से लगातार धुआं निकलता रहता है, उस धुएं के कारण आपको एलर्जिकल के कारण आपको ये खांसी बहुत ही लंबे समय तक चलता है। यानी कि आप दवा लेने के बाद भी आपका ये खांसी नहीं जाता है। यदि आपका व्यवसाय ऐसा ही है कि उसमें मानो कि धुआं धूल धक्कड़ लगता है तो उसके वजह से भी आपको एलर्जिकल खांसी हो सकते हैं। यदि आपको एलर्जी की प्रॉब्लम है, किसी चीज से एलर्जी हो और जैसे ही उसके संपर्क में गए तो उस एलर्जी के कारण आपको खांसी आना शुरू हो गया और ये लगातार खांसी आता रहता है, ये भी आपका एक रीजन है। यदि आप लंबे समय से कोई मेडिसिन लेते हैं, बीपी का, शुगर का, तो उसके वजह से भी आपको खांसी का सामना करना पड़ सकता है। आप ओल्ड एज हैं, यानी कि 40 साल, 50 साल, 55 साल के हो गए हैं तो आपको खांसी हो सकते हैं। यदि आपको कोई इन्फेक्शन यानी कि ब्रोंकाइटिस या अस्थमा हुआ हो तो उसके कारण भी इसका खांसी बहुत ही लंबे समय तक चलता है। ये रहे आपके काजेज के बारे में। अब हम बात करेंगे इसके लक्षण के बारे में, यानी कि जब आपको खांसी होता है तो क्या लक्षण देखने को मिल सकता है। खांसी से नाम से यह स्पष्ट है कि लगातार आपको खांसी आना शुरू होगा और खांसी के साथ आपको सर में दर्द हो सकता है, बुखार हो सकता है। ये रहे आपके लक्षण के बारे में। अब हम बात करेंगे उन होम्योपैथिक दवा के बारे में जिन दवाओं से आप अपनी एलर्जिकल खांसी को या किसी तरह का खांसी हो उसे हम जड़ से हमेशा हमेशा के लिए समाप्त कर सकते हैं। दोस्तों, एक कंडीशन आता है कि जब आपको खांसी केवल ठंड के मौसम में हो, ठंड लग जाने के कारण हो, बुखार हो जाए हल्का, सर में दर्द हो हल्का, तो उसको ठीक करने के लिए एकोनाइट 30 3 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ले, आपको बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। एक और स्थिति आती है और सबसे इफेक्टिव मेडिसिन, जब आपको सूखी खांसी हुआ हो या बलगम वाली खांसी हुआ हो, जब आपका खांसी आता है तो आप लगातार खांसते रहते हैं, तो इसको ठीक करने के लिए स्पॉन्जिया 33 बूथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ले बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। एक स्थिति और आती है कि जब आप केवल सूखी खांसी हो, प्यास बिल्कुल ना लगे, गले में सुरसुराहट बनी रहे, आपको ऑयली चीजें बहुत ज्यादा खाने का मन करे, इसको ठीक करने के लिए पल्सेटिला 30 3 बूथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ले बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। एक स्थिति और आती है कि आपको दिन में खांसी बहुत कम आता है और जब आप रात में सोने जाते हैं तो उस समय आपका खांसी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि लगातार आपको उठ करके बिस्तर पर बैठना पड़ता है। तो इसको समाप्त करने के लिए हाइपोसाइमस 30 3 बूथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ले बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। एक स्थिति और आती है दोस्तों कि जब आपको बुखार हुआ हो
और आपकी हड्डियों हड्डियों में दर्द हो, खांसी हुआ हो, तो इसको ठीक करने के लिए यूपेटोरियम पर्प 30 3 बूथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें, बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। एक स्थिति और आती है कि जब आपके ओठ बिल्कुल सूख जाएं, पानी बहुत ज़्यादा पीने का मन करे और खांसी बहुत ज़्यादा आए। जब आप अपने सीने पर हाथ रखते हैं तो आपको खांसी में आराम मिलता है, हिलने डुलने से बढ़ता है। तो इसको ठीक करने के लिए ब्राउनिया 30 3 बूथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें, बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। जब आप खांसते हैं तो आपके नाक से पनीला यानी पानी जैसा, बलगम आपका बहुत गाढ़ा, और आपको इसके साथ एक और कंप्लेन होता है, जब आप खांसते हो तो ऐसा करना पड़े। तो इसको समाप्त करने के लिए काली बिच 30 3 बूथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। आप देखेंगे कि जो आपके सीने में कफ जमा हुआ था वो भी निकलने शुरू हो जाएंगे। और आती है कि जब आपका बलगम या कफ सूख गया हो, सूखी खांसी लगातार आती हो और गले में सुरसुराहट घरघराहट बनी होती हो, तो इसको समाप्त करने के लिए और कफ को निकालने के लिए हीपर सल्फ 30 3 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। आपके बलगम निकलने शुरू हो जाएंगे और आपको आराम मिलेंगे। एक स्थिति और आती है दोस्तों कि जब आप बहुत ज़्यादा दवा करा लेते हैं, ठीक नहीं होते हैं और खांसी इतना आता है कि लगातार खांसते रहते हैं और इतना ज़्यादा खांसी आता है कि उस खांसी की वजह से आपको पेशाब उतर जाए, यानी कि आपके कपड़े में 2-3 बूंद 1-2 बूंद जरूर निकल जाए। तो इसको समाप्त करने के लिए कास्टिकम 30 3 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। ये कंप्लेन आपके समाप्त होने शुरू हो जाएंगे। कंडीशन और आता है कि जब आप खांसते हैं तो बलगम बहुत कम निकलता है और आपको ऐसा लगता है कि हमारे सीने में बहुत ज़्यादा भारीपन हो, वैसे मानो कि लगता है कि कफ पूरे हमारे सीने को जकड़ दिया हो। और जब आप खांसते हैं तो थोड़ा बलगम निकलता है। तो इस स्थिति को समाप्त करने के लिए एंटिम टाट 30 3 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। आपके जो कफ सीने में जमा था वो निकलने शुरू हो जाएंगे। कंडीशन और आता है कि खांसी इतना ज़्यादा आए आपको कि आप उकाई करने या बहुत लोगों को उल्टी भी हो जाता है। खांसी लंबे समय से हो तो इसको समाप्त करने के लिए ईपी कुहाना 30 3 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। इस स्थिति से आप छुटकारा पाएंगे। स्थिति और आती है दोस्तों कि जब आपका खांसी हमेशा आराम रहे, यानी कि दिन में आराम रहे, और जैसे ही आपका शाम होता है 4 बजता है, आपका खांसी मानो कि वापस आ गया हो और वो खांसी आपका शाम रात तक रहता है। तो इसको समाप्त करने के लिए लाइकोपोडियम 30 3 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें। आप देखेंगे कि जो शाम से आपको खांसी होता था उसमें अच्छे रिस्पांस मिलने शुरू हो जाएंगे। अब मैं ये उन लोगों के लिए मेडिसिन बताने जा रहा हूं कि जो ये वीडियो देखने के बाद उनको अपना दवा नहीं समझ में आया, तो इनको मैं एक फार्मूला बताने जा रहा हूं कि ये किसी तरह का खांसी हो, किसी प्रकार का खांसी हो, सूखी हो या बलगम हो या कफ निकलता हो, इसको समाप्त करने के लिए आप हीपर सल्फ 30 एकोनाइट 30 स्पॉन्जिया 30 इस तीनों दवा को इक्वल क्वांटिटी में मिला करके इस ड्रॉप को 3-3 घंटे पर आप अवश्य लें। आप देखेंगे कि बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। और इस दवा के साथ आप बायो कॉम्बिनेशन 4 गोली गुनगुने पानी के साथ चुबला करके अवश्य खाएं, बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे और आपका जो खांसी था हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। चाहे वो एलर्जिकल खांसी हो, चाहे वो अस्थमा के कारण हो, या एनी रीजन किसी भी कारण की वजह से यदि आपको खांसी है तो बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। आपको मैं एक पेटेंट दवा बताने जा रहा हूं, यानी कि सिरप। इस सिरप को आप ले सकते हैं जिसका नाम है अल्फा अल्फा कप सिरप, स्वाबे कंपनी का। बहुत अच्छे रिस्पांस हैं। इसे आप यदि बच्चे हैं तो 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम दें, और आप यदि एडल्ट हैं
तो इसे आप 2 चम्मच दिन में सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम अवश्य लें। बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। यदि वो खांसी से परेशान हो तो इस वीडियो को देखने के बाद ये मेडिसिन ले सके ताकि उसका खांसी हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो सके। शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।